بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم آواز سب تک کلیئر ہے سلائڈ شو ہو رہی ہیں چلے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ورلڈ کانفرنسز آن مسلم ایجوکیشن یہاں سے ہم نے اسٹارٹ لینا ہے جی آج آپ نے پہلی چار کانفرنسز لازمی یاد کرنی ہیں آٹھ کی آٹھ بے شک نہ کریں آپ بٹ فرسٹ فور جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے یہ لازمی آپ نے یاد کرنی ہے پہلی کانفرنس جو ہے مسلم ممالک کی ایجوکیشن کے اوپر یہ مکہ کے اندر مئی 1977 میں ہوئی تھی اور اس کا فوکس تھا ایجوکیشن پلاننگ کے اوپر کہ مسلم کنٹریز اپنی ایجوکیشنل پلاننگ کے اوپر فوکس کریں مئی 1977 میں مکہ میں پہلی کانفرنس ہوئی دوسری کانفرنس اسلام آباد پاکستان میں 15 مارچ 1980 میں ہوئی تھی اور اس کا فوکس تھا کریکولم ڈیزائن کے اوپر کہ ڈفرینٹ لیڈرز کے لیے آپ کریکولم ڈیزائن کریں ٹھیک ہے جس میں اسلامک ٹچ ہو کریکولا کے اندر تیسری کانفرنس ڈھاکہ کے اندر 11 سے 15 مارچ 1981 میں ہوئی اور اس کا فوکس تھا ٹیکسٹ بک ڈیولپمنٹ کے اوپر چوتھی کانفرنس جکارتا کے اندر انڈونیشیا میں ہوئی 1982 میں اور اس کا فوکس جو ہے ٹیچنگ میتھڈز ڈیزائن کرنے کے اوپر تھا پانچویں کانفرنس قاہرہ مصر کے اندر ہوئی 1987 میں اور پچھلی کانفرنسز کی ایویلویشن تھا اس کا آبجیکٹو اس کے بعد جو چھٹی کانفرنس ہے وہ کیپ ٹاؤن کے اندر ہوئی تھی 1996 میں اور اس کا تھا کہ اسلامک سلیبس اور لیسن پلاننگ ساتویں کانفرنس کوالالمپور میں 2009 کے اندر ہوئی تھی اور اسلامک ایجوکیشن کو فیس ہونے والے ڈفرینٹ پرابلمس کو آئیڈینٹیفائی کرنا یہ اس کا تھیم یا آبجیکٹو تھا اور آٹھویں کانفرنس جو ہے بندر سری بھگوان برونائی دارالاسلام کے اندر ہوئی تھی 2012 کے اندر اور اس کا تھا امپیکٹ آف گلوبلائزیشن آن مسلم ایجوکیشن گلوبلائزیشن کا مسلم ایجوکیشن کے اوپر کیا امپیکٹ ہے تو یہ اس کے اندر دیکھا گیا تو یہ آٹھ کانفرنسز ہیلڈ ہوئی ہیں ہماری یہ بڑی امپورٹنٹ ہیں آپ نے جو ہے ان کو دیکھنا ہے ان کو یاد کرنا ہے فرسٹ فور ویری امپورٹنٹ ہے اس کے بعد یہ پالیسی ہماری ہے 1979 کی 1979 کی پالیسی محمد خان ہوتی اس وقت کے ایجوکیشن منسٹر نے 1978 میں یہ پریزنٹ کی تھی جبکہ یہ امپلیمنٹ ہوئی ہے 5 جنوری 1979 میں جنرل ضیاء الحق کی اس وقت گورنمنٹ تھی تو اب اس کا فوکس کس چیز اس پالیسی کو کہتے ہیں اسلامک پاکستان ایجوکیشن پالیسی ود اسلامائزیشن اس کا دوسرا نام ہے تو لائلٹی ود پاکستان اینڈ اسلام یہ اس کا آبجیکٹیوز تھے کریشن آف کانسیپٹ آف مسلم امہ کا کانسیپٹ جو ہے یہ اس میں اس کا فوکس تھا کہ ایک امہ کریٹ کرنا اسلامیات جو ہے وہ 10ویں جماعت تک کمپلسری تھی 1972 کی پالیسی میں 1959 میں 8ویں تک تھی تو اس پالیسی نے جو اگلی کلاسز ہیں ان کے لیے بھی اسلام 11ویں 12ویں اور اس میں گریجویشن تک اسلامیات کو لازمی قرار دے دی اور آج تک یہ لازمی ہی ہے ٹھیک ہے یہ سیکوینس میں دیکھ لیں کہ 8ویں تک 59 میں پھر 72 کی پالیسی میں یہ میٹرک تک اور اس کے بعد اب یہ سیکنڈری ہائر سیکنڈری لیول پہ اور اس کے بعد اس لیول ورڈ گریجویشن لیول پہ بھی یہ لازمی قرار دے دی اس طرح پاکستان اسٹڈی جو ہے یہ بھی میٹرک لیول تک اس کو بھی لازمی قرار دیا گیا کیونکہ اس کا فوکس تھا پاکستان اور اسلام دونوں کے ساتھ وفاداری کے جذبے کو پروموٹ کرنا اس سے عربک جو ہے یہ بھی کمپلسری قرار دی گئی مڈل لیول تک اب تو خیر یہ لازمی تو نہیں ہے لیکن آپشنل سبجیکٹ کے طور پر اس کو لیا جاتا ہے جہاں پہ عربی ٹیچر ہوتا ہے مڈل سکولوں میں وہاں پہ عربک پڑھائی جاتی ہے جہاں پہ ڈرائنگ کا ہوتا ہے وہاں پہ ڈرائنگ پڑھائی جاتی ہے جہاں پہ ایگریکلچر کا ہوتا ہے وہاں پہ زراعت پڑھائی جاتی ہے تو یہ تین سبجیکٹس جو ہے وہ پڑھایا جاتا ہے جہاں پہ کمپیوٹر کا ٹیچر ہے وہاں پہ کمپیوٹر پڑھایا جاتا ہے ٹھیک ہے تو یہ سبجیکٹ ہمارا جو کمپیوٹر ڈرائنگ عربک ایگریکلچر یہ چینج ہوتا ہے مڈل لیول پہ یہ آپشنل سبجیکٹ کے طور پر لیکن جہاں پہ کمپیوٹر سائنس کی لیب ہے نا وہاں پہ کمپلسری ہے کمپیوٹر سائنس پڑھانا مڈل لیول پہ باقی اویلیبلٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ٹیچر کی اویلیبلٹی ہے تو یہ پڑھایا جاتا ہے ادروائز نہیں اس کے بعد جی یہ تو تھا اس کے ریکمنڈیشن جو آبجیکٹیوز
करिकुलम को रिवाइज किया जाए, उर्दू मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन हो, मैथ एक कंपलसरी सब्जेक्ट के तौर पर शामिल किया गया, ठीक है, और फोकस ऑन सब्जेक्ट एजुकेशन इंटरमीडिएट गर्ल्स कॉलेजेस। तो इंटरमीडिएट गर्ल्स कॉलेजेस के अंदर जो है इसको इसको जो है वो कंपलसरी करार दिया गया, किस चीज़ को जी, एजुकेशन सब्जेक्ट को गर्ल्स के लिए। उसके बाद है शरिया फैकल्टी, इस्लामिक यूनिवर्सिटी, इस्लामी जो है इस्लामिया यूनिवर्सिटी, इसके अंदर जो है वो शरिया फैकल्टी कायम की जाएगी। बुक बैंक स्कीम जो है ये लाई जाएगी, और जो हमारे मदरसाज हैं इनको हमारे जो फॉर्मल एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है उनके साथ मर्ज कर दिया जाएगा। 5,000 मस्जिद मकतब स्कूल, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है, पूछा जा चुका है पेपर में कि 5,000 मस्जिद मकतब स्कूल जो है ये बनाए जाएंगे, और 5,000 मोहल्ला स्कूल जिसमें बच्चियां जो है वो क्या करेंगी, कुरान, इस्लामिक स्टडी, हैंडीक्राफ्ट, इस तरह की चीज़ें बच्चों को पढ़ाएंगी। 1,000 रूरल वर्कशॉप स्कूल बनाए जाएंगे उन बच्चों के लिए जो पहले अपना स्कूल जो है अपनी तालीम मुकम्मल किए बगैर स्कूल छोड़ने जा चुके हैं, उन बच्चों के लिए 1,000 रूरल वर्कशॉप स्कूल्स बनाए जाएंगे। एजुकेशन के 4 लेवल थे इससे पहले, प्राइमरी, सेकेंडरी, कॉलेज, यूनिवर्सिटी एजुकेशन, तो इसने आगे एजुकेशन के 3 लेवल बनाए, बेसिक एजुकेशन यानी प्राइमरी यानी एलिमेंट्री, फिर सेकेंडरी और यूनिवर्सिटी एजुकेशन, सेकेंडरी इसमें 9वीं से 12वीं तक थी, तो इसने 3 लेवल बनाए। स्कूल यूनिफॉर्म जो है स्काई ब्लू कलर की शर्ट और वाइट ट्राउजर, ये स्कूल की यूनिफॉर्म पहली मरतबा जो है वो लाजमी करार दे दी गई। उसके बाद जो है लिटरेसी को इम्प्रूव करने के लिए कम्युनिटी की पार्टिसिपेशन ये लाजमी करार दी गई। इस तरह इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा बच्चों को हायर स्टडीज़ के लिए, और तमाम आउट ऑफ स्कूल बच्चों को 1982-83 के अंदर जो है वो दाखिल किया जाएगा, ठीक है, और तमाम बॉयज़ जो है वो अपनी प्राइमरी एजुकेशन यानी जो प्राइमरी एजुकेशन है बॉयज़ की 86-88 में यूनिवर्सल हो जाएगी, जबकि गर्ल्स की 1992 में यूनिवर्सल कर दी जाएगी। स्कॉलरशिप मदरसा के बच्चों, पिछली पॉलिसी में स्कॉलरशिप अवार्ड किए गए पहली मरतबा, इस पॉलिसी में ये कहा गया कि स्कॉलरशिप जो है वो दीनी मदारस के बच्चों को भी दिए जाएंगे। 10,000 अडल्ट लिटरेसी सेंटर बनाए जाएंगे, 13,000 नए प्राइमरी स्कूल इस्टेब्लिश किए जाएंगे। लिटरेसी रेट जो है उस वक्त 35% था, और ये टारगेट सेट किया गया कि 2010 में लिटरेसी इलिटरेसी ख़त्म की जाएगी यानी 100% लिटरेसी रेट होगा। साइंटिफिक और टेक्निकल एजुकेशन जो है इसको लिंक किया गया आपस में, और बच्चे और बच्चों के लिए सेपरेट एजुकेशन सिस्टम होगा यानी को एजुकेशन नहीं होगी। नेशनल स्टूडेंट सेंटर, नेशनल सेंटर फॉर साइंस एंड एजुकेशन, फार्मेसी एजुकेशन, नेशनल काउंसिल ऑन एडल्ट एजुकेशन एंड नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशनल रिसर्च, एकेडमी ऑफ एजुकेशनल प्लानिंग एंड मैनेजमेंट EPM, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशनल रिसर्च, एकेडमी ऑफ नेशनल एजुकेशनल प्लानिंग एंड मैनेजमेंट, ठीक है, तो ये जो है इस्टेब्लिश किए जाएंगे। नेशनल एजुकेशनल काउंसिल का क्या अमल में लाया जाएगा, हैंडीकैप और स्पेशल चिल्ड्रन के लिए जो है वो क्या किया जाएगा, एजुकेशन के अलग से निज़ाम बनाए जाएंगे। मेल्स एंड फीमेल एजुकेशन जो है वो सेपरेट इन्वायरमेंट में होगी यानी को एजुकेशन नहीं होगी। तो ड्यूरिंग दिस पॉलिसी अ नेशनल एजुकेशन कॉन्फ्रेंस वाज ऑर्गेनाइज फॉर रिव्यूइंग द एग्जिस्टिंग एजुकेशन सिस्टम ऑफ द कंट्री। उस वक्त एक नेशनल, एक तीसरी एजुकेशन कॉन्फ्रेंस जो हुई थी उसमें सिर्फ फोकस उसका ये था कि पिछली पॉलिसी सारी जो जितनी अब तक आ चुकी है उन सबको क्या करना, उसको एक दफ़ा रिव्यू करना। तो ये जो पॉलिसी है इसका जो फोकस था वो किस चीज़ के, इस्लामाइजेशन के ऊपर सबसे ज़्यादा था। हायर सेकेंडरी स्कूल 1986-87 के अंदर हायर सेकेंडरी स्कूल भी इसमें शामिल किए गए। अब मैं जो इसको रिवाइज करूँगा और की पॉइंट्स को, 1978 में प्रेजेंट की गई, 1979 में ये इम्प्लीमेंट हुई, मोहम्मद खान होती एजुकेशन मिनिस्टर थे, उन्होंने प्रेजेंट की, ज़ियाउल्लाह का दौरे हुकूमत था, इस्लामियात 10वीं जमात से ऑनवर्ड भी लाजमी करार दी गई, मुताला पाकिस्तान पाक स्टडी जो है वो 10वीं 11वीं 12वीं जमात तक जो है वो लाजमी करार दिया गया, और अरेबिक मिडिल स्कूल तक लाजमी करार दी गई। करिकुलम को रिवाइज किया जाए और मैथ को जो है वो कंपलसरी सब्जेक्ट के तौर पर, और जो एजुकेशन है वो गर्ल्स कॉलेजेस के अंदर इंटरमीडिएट लेवल पर इसको लाजमी तालीम में शामिल किया जाए। शरिया फैकल्टी इस्लामिक यूनिवर्सिटी में बहावलपुर जो है उसमें बनाई जाए, बुक बैंक सिस्टम बनाया जाए, मदारस को स्कूलों के साथ मर्ज किया जाए, 5,000 मस्जिद मकतब स्कूल और 5,000 मोहल्ला स्कूल बनाए जाएँ, 1,000 रूरल वर्कशॉप स्कूल बनाए जाएँ,
एजुकेशन के चार लेवल थे, इसने आके तीन लेवल बना दिए। स्कूल यूनिफॉर्म को लाजमी करार दिया गया। कम्युनिटी की पार्टिसिपेशन को इफेक्टिव बनाया जाए। और प्राइवेट, अब ये देखें, डी नेशनलाइजेशन, इसको कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट ऑफ प्राइवेट प्राइवेट इंस्टीट्यूट अगेन अलाउड, यानी डी नेशनलाइजेशन आप इसके साथ लिख लें बेशक कि डी नेशनलाइजेशन कब हुई थी, 1979 में हुई थी। बच्चों को जो है वो सूद के बगैर जो है वो कर्ज दिया जाएगा। इनरोलमेंट जो है वो बच्चों की बढ़ाई जाएगी और दो 1986 तक तमाम बच्चों को, 1992 तक तमाम प्राइमरी के बच्चों बच्चियों को स्कूलों में दाखिल किया जाए। मदारिस के स्कूलों बच्चों को भी स्कॉलरशिप दिए जाएंगे। 10,000 एडल्ट लिटरेसी सेंटर बनाए जाएंगे। 13,000 नए प्राइमरी स्कूल खोले जाएंगे। 2010 तक इलिटरेसी को ख़त्म किया जाएगा, ठीक है जी। और इसके साथ साथ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशनल रिसर्च और नेशनल एजुकेशनल प्लानिंग एंड मैनेजमेंट ये भी बनाए जाएंगे। और इसके साथ साथ मेल और फीमेल सेपरेट सिस्टम होंगे, हायर सेकेंडरी सिस्टम 1986-87 के अंदर, यानी कॉलेजेस के अंदर जो तालीम है ये जो है वो शामिल की गई स्कूल के साथ 1986-87 में पहली मरतबा। 11वीं-12वीं जमात की जो तालीम है वो हायर सेकेंडरी स्कूल के अंदर 1986-87 के अंदर शामिल की गई। इससे पहले कहा जाता रहा लेकिन इस पर अमल नहीं हो सका था। इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स ड्यूरिंग 1980s, 1980 से 90 का जो डिकेड है, 10 साल पीरियड है, इसमें बहुत ज़्यादा जो है वो प्रोजेक्ट लॉन्च किए गए इलिटरेसी को ख़त्म करने के लिए या लिटरेसी को बढ़ाने के लिए। इसमें सबसे पहला जो प्रोजेक्ट था इसका नाम था लैमेक, लिटरेसी एंड मैथ एजुकेशन कमीशन, 1981। इस ये जो है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, सेंट्रल मिनिस्ट्री ने इसको जो है वो लॉन्च किया। इसका फोकस किसके ऊपर था, मैथ्स लिटरेसी को बूस्ट करना, ठीक है, यानी फॉर्मल और नॉन फॉर्मल एजुकेशन से हमारी जो लिटरेसी रेट है इसको ऊपर लाना। 1983 इसमें जो जो पढ़े लिखे लोग थे ना उनको लाइसेंस दिए गए, ठीक है, जैसे ड्राइवर को लाइसेंस दिए, तो पढ़े लिखे लोगों को लाइसेंस दिए गए। पुरानी कायदा ये कंपल्सरी करार दिया गया एजुकेशन यूनिवर्सिटीज के अंदर, किसी भी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्रीज के लिए पुराने कायदा जो है वो लाजमी करार दिया गया कि हर बच्चों को पुरानी कायदा की तालीम होनी चाहिए। मीडिया सर्विसेज भी यूज की गई पहली मरतबा 1983 में, ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ जो है नेशनल लिटरेसी प्लान, एक था लैमेक और एक है नेशनल लिटरेसी प्लान। लैमेक 1981 है और नेशनल लिटरेसी प्लान NLA NLP, ये जो है इसका ये 1984-86 इसका ड्यूरेशन था। 2.2 मिलियन यानी 22 लाख इलिटरेट लोगों को जो है 317 मिलियन खर्च करके पढ़ा लिखा बनाना, ये इसका जो है वो प्लान का ऑब्जेक्टिव था। लिटरेसी रेट 33% था, तो सॉरी लिटरेसी रेट 33% किया जाना था 26.2% से, 26.2% से अडल्ट लिटरेसी रेट कहाँ तक लाया जाना था, 33%, ठीक है। लिटरेसी सेंटर बनाए जाएंगे पूरे मुल्क के अंदर और लैमेक जो है ये भी कोऑपरेट करेगा NLP के साथ, नेशनल लिटरेसी प्लान के साथ। इसके लिए क्या किए गए, लिटरेसी सेंटर बनाए गए, मस्जिद स्कूल बनाए गए, इकरा सेंटर बनाए गए। इकरा सेंटर कहाँ पे बनाए गए, मस्जिद स्कूल तो हम पढ़ चुके हैं ना कि जो जहाँ पे गाँव देहात शहरों के अंदर टाउन्स के अंदर मस्जिद थी उसी मस्जिद के अंदर स्कूल ओपन किए गए। अब ये जो इकरा सेंटर है ये कच्ची आबादियों के अंदर देहातों में जहाँ पे मतलब ये है कि कोई स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है स्कूल का वहाँ पे, इस तरह जेल्स के अंदर, तो जेलों में जो लोग कैदी थे अनपढ़ उनको तालीम देने के लिए आसाब है उन्होंने छूट के रिहाई पा के बाहर ही आना तो उनको पढ़ाया लिखाया जाना। और इंडस्ट्रियल यूनिट्स के अंदर जहाँ पे संतों के अंदर फैक्ट्रियों के अंदर जहाँ पे सैकड़ों हज़ारों लोग काम करते हैं तो उनके लिए भी उनके फ्री टाइम में जो है स्कूलों का बंदोबस्त किया जाए। तो इकरा सेंटर यहाँ पर बनाए गए कच्ची आबादियों में, जेलों में, इंडस्ट्रियल यूनिट्स के अंदर। उसके बाद था ईच वन टीच वन, तो ये एक लैमिक की अंडर ये प्रोजेक्ट भी काम करता रहा 1984 के अंदर कि स्कूल और कॉलेज से पढ़ने के बाद डिग्री हासिल करने वाला जो भी बच्चा होता, जो भी नौजवान बच्चा बच्ची होते तो उनके लिए लाजिम था कि वो 6 मंथ जो है वो क्या करें, वो टीचिंग करते इलिटरेट लोगों को, ठीक है। उसके लिए मटीरियल वही लैमिक प्रोवाइड करता था। उसके बाद अजाफी स्कूल प्रोजेक्ट, 1,000 अजाफी स्कूल बनाए गए जिनके अंदर 2 टीचर जो है वो अपॉइंट किए गए। तो ये जो टीचर थे इनकी क्वालिफिकेशन मैट्रिक थी, इनको लैमेक जो है वो सारा मटेरियल देता था। आफ्टरनून स्कूल 1984 के अंदर बनाए गए, यानी 2 से 4 PM तक 2 घंटे के लिए स्कूल रन किए जाते रहे। फिर प्रेसिडेंट ने 10 पॉइंट्स दिए 1985 में, ये आपने उनकी ईयर याद रखें कि प्रेसिडेंट ने 10 पॉइंट 1985 में दिए और उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर ने 10 पॉइंट्स जो है 5 पॉइंट्स
ये भी 1985 में दी है, ठीक है। इन सब का फोकस किस चीज़ के ऊपर था, जो अडल्ट लिटरेसी है ना उसको बूस्टअप करने पे था। एनुअल लिटरेसी ड्राइव इन एवरी समर, तो हर गर्मियों की छुट्टियों के अंदर क्या किया जाएगा, ये एक पॉइंट है, वैसे उसके 10 पॉइंट थे, यहाँ पे सिर्फ एक है कि समर के अंदर जो है वो लिटरेसी ड्राइव जो है वो शामिल किया शुरू किया जाएगा, गर्मियों की छुट्टियों में लिटरेसी ड्राइव प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। इसके साथ साथ जो 5 पॉइंट थे प्राइम मिनिस्टर के, उसमें क्या था, लिटरेसी रेट 26 से 50% पे ले जाया जाएगा, 22,000 नई रोशनी स्कूल्स बनाए जाएंगे, ठीक है। तो इसमें इस नई रोशनी स्कूल का फोकस किस चीज के ऊपर था, 5,000 ड्रॉप आउट चिल्ड्रन, 500,000, तो इसका मतलब कितने कितने बच्चे बनेंगे, 500,000, 5 लाख, हाँ जी 5 लाख बच्चे जो है ड्रॉप आउट बच्चे हैं ना हमारे, तो उन बच्चों को नई रोशनी, यानी ये उनके लिए स्कूल बनाया गया, ठीक है। 22,000 उन 5 लाख बच्चों के लिए जो स्कूलों से बाहर हैं, और उनको जो है वो क्या किया जाए, लिटरेट किया जाए। तो ये 1985 में ये नई रोशनी स्कूल कब बनाया गया, ये साल पूछा जा सकता है। उसके बाद ड्रॉप इन स्कूल, 1985 में एक 3 साल प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया 1986-89 में, कि जो स्कूल आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन है उन बच्चों को दोबारा स्कूलों में एडमिट किया जाए। इस तरह नेशन वाइड लिटरेसी प्लान, अब ये अगर आप देखें ना, लैमेक लिटरेसी एंड मैथ एजुकेशन कमीशन 81, नेशनल लिटरेसी प्लान 1986-84 से 86, और जो नेशन वाइड लिटरेसी प्लान है ये फिर 86 से 90 तक है। इसमें टारगेट सेट किया गया कि लिटरेसी रेट जो है आप अपनी नेशन का पाकिस्तान का 53.53% हम करेंगे 90 तक, 1986 से 1990 तक। तो ये तमाम अजला के अंदर इंक्लूडिंग फाटा, हाउस आज का तो ये मर्ज हो गए केपी में, फाटा फाना समेत तमाम के अंदर जो है ये लॉन्च किया गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लान्स हैं, इनके ईयर्स आपको याद रखना लाजम है, कहीं से भी सवाल पूछा जा सकता है। चाइल्ड लेबर प्रोबिशन एक्ट, ये 1991 में, ये जो 15 साल से कम एज के बच्चे किसी भी वर्कशॉप के अंदर काम नहीं कर सकते, अगर इनको काम किया जाएगा तो मेरे ख्याल में 20,000 जुर्माना है, और आई थिंक कोई 6 माह सज़ा है, इस तरह से हम पढ़ेंगे इसी चैप्टर के अंदर, या दोनों हैं। तो ये मज़ीद हम डिटेल में आगे जाके पढ़ेंगे, चूँकि हम एक सीक्वेंस में चीज़ें पढ़ रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे ये मेंशन किया हुआ है 90 तक हम पहुँचे हुए हैं, तो इसलिए ये चाइल्ड प्रोबेशन एक्ट 1991 में आया था। ये हमारी लिटरेसी रेट है जी, जब से पाकिस्तान बना है, और इन स्लाइड में से आपका एक या दो नंबर का सवाल 100% कन्फर्म है, 100% इंशाल्लाह, एक का मैं कह रहा हूँ कि कन्फर्म है, दो हो सकते हैं, तीन नहीं होंगे। लिटरेसी रेट आपसे पूछा जाएगा मौजूदा 2017-18 का या 20 का पूछा जाएगा, ठीक है, और इंटरनेशनल लिटरेसी डे या टीचर डे या एजुकेशन डे पूछा जाएगा, ठीक है। ये तीन सवाल इधर से, नीचे से और ऊपर से लिटरेसी रेट पूछा जाएगा। 51 में 16.4% था, जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त जो है 15% था, कितना था उस वक्त जी, ओनली 15%। 1951 की पहली मरदमशुमारी में 16.4, 61 की मरदमशुमारी में 16.3, 72 की पॉलिसी में 21 की, सॉरी पॉलिसी कह रहा हूँ, इसमें सेंसस के अंदर मरदमशुमारी में 21 की मरदमशुमारी में 26, 98 की मरदमशुमारी में 43%, 2004 में 54%, 2009 में 57%, 2017 के सेंसस में 58%, 2019-20-21 में 59% था, लिख लें ये, और मौजूदा जो है 63% है, 62.8% है, ठीक है। 8 सितंबर हमारा इंटरनेशनल लिटरेसी डे है, 5 अक्टूबर हमारा इंटरनेशनल टीचर डे है, और 24 जनवरी हमारा इंटरनेशनल एजुकेशन डे होता है, ये पहले पढ़ चुके हैं आप। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्लासिफिकेशन आईएससीईटी ने कहा कि जो बेसिक एजुकेशन है ना, ये आपकी प्राइमरी और एलिमेंट्री, यानी प्राइमरी एजुकेशन पे, और लोअर सेकेंडरी यानी आपके एलिमेंट्री एजुकेशन पे मुश्तमिल होनी चाहिए। आईएससीईटी स्टैंड फॉर, ये आ सकता है पेपर में, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्लासिफिकेशन ऑफ एजुकेशन, इसी चैप्टर में, इस पे भी हम जो है वो एक या दो स्लाइड पढ़ेंगे। अब जी 92 पे हम जंप करेंगे, 92 की पॉलिसी जो है 6 दिसंबर 1992 को जो है ये पेश की गई, इसका कंप्लीट टेक्स्ट 1993 में पेश किया गया, सैयद फखर इमाम जो उस वक्त के वजीर तालीम थे वफाकी, उन्होंने ये पेश की थी, नवाज शरीफ की जो है वो गवर्नमेंट में ये पॉलिसी पेश की गई। ऑब्जेक्टिव क्या था, एजुकेशन फॉर ऑल था, 100% इनरोलमेंट अगले 10 सालों में की जाएगी, और अडल्ट लिटरेसी रेट, यानी हमारा कोई भी बच्चा आउट ऑफ स्कूल नहीं होगा अगले 10 साल के अंदर, यानी 2002 तक,
और 70% लिटरेसी रेट जो है वो अडल्ट्स का होगा, नौजवानों का। इसके टोटल 26 चैप्टर थे इस पॉलिसी के। रिकमेंडेशन क्या थी? प्राइमरी फ्री कंपल्सरी प्राइमरी एजुकेशन एंड इट विल कन्वर्टेड इनटू बेसिक एजुकेशन, यानी फ्री एंड प्राइमरी एजुकेशन पहले ही फ्री थी, साथ इसको कंपल्सरी करार दिया गया। इसको फ्री तो पहले ही थी बट अब इसको कंपल्सरी करार दिया गया कि हर बच्चे के लिए लाजिम है प्राइमरी एजुकेशन, ठीक है। 72 की पॉलिसी में ये फ्री ही थी, 1979 की पॉलिसी में ये फ्री थी बट कंपल्सरी नहीं थी, तो कंपल्सरी करार दिया गया और इसको बेसिक एजुकेशन में कन्वर्ट किया जाएगा। यानी प्राइमरी एजुकेशन से मुराद ये है कि कच्ची क्लास से लेकर 8वीं क्लास तक, यानी बेसिक एजुकेशन बन जाएगी। दो टीचर और 5 क्लासरूम जी हर प्राइमरी स्कूल के अंदर दिए जाएंगे और 100% इनरोलमेंट होगी बच्चों की। प्रोविंसेस अपनी लैंग्वेज यूज कर सकते हैं प्राइमरी लेवल पे। नाजरा कुरान जो है, अब ये नाजरा का पहली मरतबा जो है ये आ रहा है, ये ग्रेड 1 से 8 तक नाजरा कुरान लाजमी होगा। बदकिस्मती ये है कि ये नाजरा होता तो रहा है लेकिन प्रॉपर एक सेपरेट सब्जेक्ट के तौर पर नहीं होता रहा, ठीक है। नाजरा कुरान मजीद इस्लामियात में आपको पता है हमारे नाजरा के बाकायदा नंबर होते हैं मिडिल लेवल तक, ठीक है। आप जब भी जो है वो 8वीं के पेपर दे दिए होंगे आपने भी, मैंने भी 5वीं में 8वीं में, तो ये नाजरा कुरान मजीद जो है ये लाजमी तालीम हो लाजमी पार्ट था इस्लामिक स्टडी का। तो ये 1992 की जो पॉलिसी है उसके अंदर ही इसको शामिल किया गया था। दो तरह के स्कूल बनाए जाएंगे, स्कूल लेवल पे इंस्टीट्यूट होंगे, जनरल और वोकेशनल एजुकेशन उसमें दी जाएगी। 12वीं तक एजुकेशन की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो स्कूल की होगी, यानी इंटर लेवल की क्लासेस कॉलेजेस के अंदर शामिल नहीं होंगी, लेकिन आज तक इम्प्लीमेंट नहीं हो सका। मैथ जो है 10वीं तक पहले कंपलसरी करार दी गई थी पिछली पॉलिसी में 1979 में, और इस पॉलिसी में आके मैथ को 11वीं और 12वीं जमात के लिए, यानी जो FSC प्री मेट प्री इंजीनियरिंग है उनके लिए लाजमी करार दिया गया। उसके बाद जी हायर एजुकेशन, यानी मैथ 12वीं 11वीं 12वीं में इस पॉलिसी में कंपलसरी करार दी गई। उसके बाद हायर एजुकेशन में 20 नई यूनिवर्सिटी बनाई जाएंगी। नेशनल काउंसिल ऑफ एकेडमिक अवार्ड एंड एक्रेडिटेशन, ये एक इदारा बनाया जाएगा डिग्री अवार्ड करने के लिए। HEC अभी जो है वो डिग्री आपको पता है कि अवार्ड कर रहा है, ट्रांसपेरेंट डिग्रीज अवार्ड कर रहा है। HEC के पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अडॉप्टेशन ऑफ एजुकेशनल इंफॉर्मेशनल टेक्नोलॉजी एंड यूज ऑफ, अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि कंप्यूटर एजुकेशन किस पॉलिसी में शामिल की गई। तो ये देखें IT और कंप्यूटर एजुकेशन पहली मरतबा हमारी 92 की पॉलिसी के अंदर शामिल की गई। ये सवाल पेपर में पूछा जा चुका है। एजुकेशन फाउंडेशन का बुनियाद क्या अमल में लाया जाएगा, इसकी बुनियाद रखी जाएगी और प्राइवेट सेक्टर जो है वो प्रोविंशियल लेवल पर इससे मुस्तफीद होगा। जैसे पंजाब के अंदर PEF है, पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन, PEMA है, इसी तरह जो है वो और भी इदारे काम कर रहे हैं। तो इन इदारों का क्या काम है, ये जो प्राइवेट इदारे चला रहे हैं लोग तो इनको फंडिंग गवर्नमेंट कर रही है। तो ये जो फाउंडेशन है एजुकेशन फाउंडेशन, ये भी 1992 की पॉलिसी में जो है ये आई थी। स्कूल मैनेजमेंट कमेटी SMCs बनाई जाएंगी, ये 1994 में बाकायदा फिर SMC बनी हुई थी। आपको याद होगा प्लान जो हमारा था 93 से 8 वाला, तो उसमें ये मेंशन था। तो जो स्कूल मैनेजमेंट कमेटीज है SMCs का नाम पे 2000 में चेंज करके स्कूल कमेटी स्कूल काउंसिल रखा गया, SC रखा गया, SMC का नाम चेंज करके SC रखा गया स्कूल काउंसिल। मोबाइल टीचर ट्रेनिंग यूनिट्स एंड टीचर्स को स्कूलों में जाकर ट्रेनिंग दी जाएगी। NTS नेशनल टेस्टिंग सर्विस, ये इसका क्या अमल में लाया जाएगा, ये 1992 की पॉलिसी में ना ये रिकमेंड हुआ था लेकिन बना नहीं था, ये 98 की पॉलिसी में बना था। स्पोर्ट्स या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, अब ये पहली मरतबा स्कूलों के अंदर स्पोर्ट्स जो है इनका क्या अमल में लाया जाएगा, ये भी 1992 की पॉलिसी में रिकमेंडेशन हुई। तो ये जो है हमारी 1992 की पॉलिसी थी, मैं इसको रिवाइज कर रहा हूँ। 1992 में ये पॉलिसी प्रेजेंट हुई फखर इमाम ने की, ये नवाज शरीफ की हुकूमत थी। 100% बच्चों की इनरोलमेंट और अगले 10 साल के अंदर कोई बच्चा आउट ऑफ स्कूल नहीं होगा। हमारा जो अडल्ट लिटरेसी रेट है वो 2002 में 70% हो जाएगा, ठीक है। और इस पॉलिसी के 26 चैप्टर थे। प्राइमरी एजुकेशन फ्री के साथ कंपलसरी करार दी गई। 8वीं तक तालीम को बेसिक एजुकेशन कहा गया। हर प्राइमरी स्कूल में 2 टीचर 5 क्लासरूम दिए जाएंगे। इसी तरह प्रोविंसेज अपनी लैंग्वेज यूज कर सकते हैं। नाजरा कुरान 8वीं तक लाजमी करार दिया गया। इसी तरह दो तरह के स्कूल बनाए गए हैं सेकेंडरी लेवल पे, वोकेशन जनरल एजुकेशन एंड वोकेशनल एजुकेशन। और 12वीं जमात तक जो है वो स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी तालीम देने की, कॉलेजेस की नहीं होगी। मैथ को जो है 11वीं 12वीं के लिए लाजमी करार दिया गया, इससे पहले 10वीं तक था। अच्छा, इसी तरह
हायर एजुकेशन के लिए 20 यूनिवर्सिटीज बनाई जाएंगी, नेशनल काउंसिल ऑफ एक्रेडिटेशन एकेडमिक अवार्ड एंड एक्रेडिटेशन ये एक इदारा बनाया जाएगा, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी कंप्यूटर और आईटी को इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा, एजुकेशन फाउंडेशन बनाई जाएगी, स्कूल मैनेजमेंट कमेटीज बनाई जाएंगी, मोबाइल टीचर ट्रेनिंग बनाए जाएंगे, एमटीएस का क्या अमल में लाया जाएगा और स्पोर्ट्स जो है वो स्कूलों के अंदर शामिल की जाएगी। उसके बाद आती है जी हमारी नेशनल एजुकेशनल पॉलिसी 1998 की पॉलिसी। अब जो 98 की पॉलिसी हमारी है ये प्रेजेंट की है जनाब 27 मार्च 1998 को सैयद गौस अली शाह ने, ये उस वक्त के वजीर तालीम थे, नवाज शरीफ की गेंद गवर्नमेंट थी, ठीक है। इस दिन जैसे मैंने उस दिन आपको बताया था कि सर सैयद अहमद खान किस दिन पैदा हुए थे, तो किस दिन पैदा हुए थे जी, उनकी डेट ऑफ बर्थ कौन बताएगा मुझे? शाबाश, 1817 में पैदा हुए थे। डेट बताएं मुझे, मंथ और डे बताएं ना। मई 27 मार्च 1817 को पैदा हुए थे, तो इस दिन चूंकि ये बड़ा इम्पोर्टेंट है इस हवाले से कि उसी दिन हमने पॉलिसी प्रेजेंट की हमारे वजीर तालीम सैयद गौस अली शाह साहब ने, तो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी। तो अब इसमें चौके सर सैयद अहमद खान रहमतुल्लाह अलैह का उस दिन जो है वो जन्मदिन था, तो उनको जो है वो सलाम पेश किया गया, ठीक है। इसकी 4025 मुल्क भर से सजेशंस ली गई कि आप मुल्क की पॉलिसी कैसे होनी चाहिए। आपको पता है सिंगल नेशनल करिकुलम जब बन रहा था तो इसके लिए पूरे मुल्क से सजेशन ली गई थी लोगों की, हर एक ने अपनी इनपुट दी थी। अब जैसे जो हमारा 28 मई 1998 को पाकिस्तान में एटमी धमाके किए थे, तो उस वक्त भी सजेशन ली गई थी। तो हमारे बकर के जो है वो एक लेक्चरर हैं बायोलॉजी के, राना इमरान साहब, उस वक्त वो स्टूडेंट थे, तो उन्होंने सजेशन दी थी कि इसका नाम योम तकबीर रखा जाए, और भी 3-4 लोगों ने दी थी, तो उनको जो है वो नेशनल अवार्ड भी मिला हुआ है। हम मेरे टीचर हैं, मैंने FSC में बायो उनसे पढ़ी थी, बड़े अच्छे टीचर हैं, माया नवाज है, बहुत अभी भी यंग है माशाल्लाह वो। तो बात करने का मकसद सजेशन उनकी थी, तो उस पर योम तकबीर जो है 28 मई को योम तकबीर हम कहते हैं, जिस दिन पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे चावी के मकाम पर बलूचिस्तान में। तो इसी तरह सजेशन इसके लिए भी ली गई, SNC के लिए भी ली गई। इसके 17 चैप्टर थे पिछली पॉलिसी के, हमने देखे 26 चैप्टर थे। टीचिंग ऑफ कुरान एज अ कंपल्सरी इन करिकुलम, आप देख जो अभी पंजाब के अंदर जो है नाजरा एक्ट आया 2018 के अंदर, तो उसमें ये कहा गया कि अब पहली जमात से लेकर 12वीं जमात तक हमारा नाजरा एक सेपरेट कंपल्सरी सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ाया जाए। अब इससे पहले था 1998 की नवाज शरीफ की पॉलिसी में के जो नाजरा है उसको लाजमी करार दिया गया, 8वीं तक शुरू किया गया, इसमें आके कंपल्सरी करार दिया गया करिकुला के अंदर, ठीक है। लेकिन इसमें इम्प्लीमेंट खैर फिर नहीं हुआ, यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन होगी, इन तमाम बच्चों को जो है हम क्या करेंगे स्कूलों में दाखिल करेंगे, बेसिक एजुकेशन कम्युनिटी स्कूल बनाए जाएंगे, बिक्स के स्कूल, ये आज भी काम कर रहे हैं अंडर प्राइम मिनिस्टर लिटरेसी कमीशन, तो ये जो नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन के स्कूल है ना, तो ये काम कर रहे हैं, तो ये भी शुरू किए जाएंगे वहाँ उन इलाकों में जहाँ पे हमारे फॉर्मल प्राइमरी स्कूल नहीं है। तो प्रोविजन ऑफ लर्निंग टूल टू मीट द लर्नर्स नीड्स, तो लर्नर्स के लिए जो है वो लर्निंग मटेरियल एड्स इस्तेमाल की जाएंगी। GDP यूटिलाइजेशन जो है वो 5% की जाएगी, उस वक्त 2% थी। तो इस्लामिक एजुकेशन और टीचिंग ऑफ कुरान जो है ये लाजमी होगी, ग्रेड 6 से ऑनवर्ड टीचिंग ऑफ कुरान जो है वो कंपल्सरी करार दी गई 6ठी से 12वीं तक, ठीक है। नाजरा एक्ट में ये ग्रेड 1 से 12वीं तक की गई है लाजमी करार। मदारिस की डिग्रीज को अपग्रेड किया जाएगा और दीनी मदारिस की डिग्रीज को जनरल एजुकेशन के इक्वल करार दिया जाएगा। आर्टिकल 37-31 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड गारंटी टू एवरी इंडिविजुअल टू स्पेंड लाइफ एज पर टीचिंग ऑफ कुरान एंड सुन्ना, तो इसके ऊपर भी फोकस किया गया, इसको भी करिकुलम के अंदर शामिल किया जाएगा, क्या हम कैसे हम अपनी जिंदगी कुरान और सुन्ना के मुताबिक गुजार सकते हैं। तो ये आर्टिकल 31 हमें कहता है कि हम अपनी जिंदगी कुरान और इस्लामी शरी असूलों के मुताबिक जो है सुन्ना के असूलों के मुताबिक गुजारें, तो ये भी शामिल किया जाएगा। नॉन फॉर्मल एजुकेशन के लिए जिन ऐसे बच्चे जिनकी एज 10 से 14 साल होगी वो हमारे स्कूलों में दाखिल नहीं हो सकते, तो उनके लिए एक सेकंड चांस यानी बिग स्कूल जैसे हमने ऊपर पढ़ा, बेसिक जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन स्कूल है,
लिटरेसी कमीशन के तहत, उनके अंदर उनको जो है वो क्या किया जाएगा, दाखिल कराया जाएगा, ऐसे इदारे बनाए जाएंगे, फीमेल जो है उनको लिटरेट किया जाएगा और उनको हैंडीक्राफ्ट्स के लिए जो दस्तकारियाँ हैं उन्हीं घर में जो कपड़े सिलाई कढ़ाई वगैरह के काम, इसके लिए ट्रेन किया जाएगा। 82,000 नॉन फॉर्मल स्कूल बनाए जाएंगे पूरे मुल्क के अंदर, और फर्स्ट 5 ईयर लिटरेसी रेट, जो पहले 5 साल के अंदर लिटरेसी रेट जो है वो 55% किया जाएगा, जबकि 2010 में लिटरेसी रेट को, ये 1998 में कहा जा रहा है कि 2003 में हम क्या करेंगे, लिटरेसी रेट को 55% कर लेंगे, जबकि 2000 हमने देखा है कि 2000 उसके अंदर 2009 में ये 54% हो गया था, 2010 में जो है ये 70% किया जाएगा। एलिमेंट्री एजुकेशन, तीसरी जमात तक इंटीग्रेटेड करिकुला होगा, यानी किताबें जो है वो सब्जेक्ट वाइज अलग अलग नहीं होगी बल्कि क्या होंगे, मर्ज फॉर्म में होंगी, जैसे सोशल साइंस है, सोशल स्टडी है, इस तरह से, जैसे जियोग्राफी है, ठीक है, सोशल साइंस है, इस तरह से। इसी तरह हमारे 71% बच्चे हमारे क्या करते हैं, प्राइमरी लेवल पे उस वक्त दाखिला ले रहे थे, उसमें 45% जो है 45% वो बच्चे स्कूल छोड़ जाते थे, ठीक है, 65% मजीद इस 45 का 65% मिडिल लेवल पे छोड़ जाते थे, और 17% जो है वो सिर्फ मैट्रिक एग्जाम में अपीयर हो रहे थे। 71% का ओनली 17% जो है वो फाइनल एग्जाम जो मैट्रिक है उसमें अपीयर हो रहे थे। इसमें टारगेट सेट किया गया कि हम जो है 90% इनरोलमेंट करेंगे, 71% से बढ़ा के 90% करेंगे 2002 में, और 2010 में 100% हम अचीव कर लेंगे, ठीक है। प्राइमरी एंड मिडिल एजुकेशन जो है इनको एलिमेंट्री एजुकेशन का नाम दिया गया और ये आज तक एलिमेंट्री एजुकेशन के नाम से ही जाने जाते हैं, ठीक है। उसके बाद है न्यू सर्विस रूल्स बनाए जाएंगे टीचर्स के लिए, 45,000 जो है वो स्कूल ओपन किए जाएंगे, जिसमें 20,000 मस्जिद स्कूल और 25,000 वैसे प्राइमरी स्कूल बनाए जाएंगे, तो टोटल 45,000 नए स्कूल्स ओपन किए जाएंगे प्राइमरी स्कूल्स। वर्ल्ड ऑफ वर्क, तो बच्चों को वर्ल्ड ऑफ वर्क यानी वोकेशनल एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी, बच्चों को वोकेशनल एजुकेशन जो है सेकेंडरी लेवल पे 9वीं 10वीं में पढ़ाई जाएगी। हर डिस्ट्रिक्ट में मॉडल सेकेंडरी स्कूल बनाया जाएगा, ये आज तक कायम है, आपके हर डिस्ट्रिक्ट में होगा, जहाँ जिस डिस्ट्रिक्ट से आप हैं तो आपके डिस्ट्रिक्ट में एक मॉडल सेकेंडरी स्कूल के नाम से, इस तरह तहसीलों में भी ये अब मौजूद है। तो ये 1998 की पॉलिसी में था कि मॉडल सेकेंडरी स्कूल बनाया जाएगा उसमें सेकेंडरी लेवल पर। एडमिशन रेट सेकेंडरी लेवल पे जो है 31% था, तो इसका टारगेट सेट किया गया कि इसको 48% पे ले जाएंगे। कंप्रीहेंसिव मॉनिटरिंग सिस्टम लाया जाएगा, ये केपी और पंजाब के अंदर, जैसे आपको पता है कि रिटायर्ड जो फौजी हैं वो विजिट करते हैं स्कूलों के अंदर, तो ये MES, तो ये मॉनिटरिंग सिस्टम भी 1998 की पॉलिसी के अंदर था कि ये सिस्टम जो है लॉन्च किया जाएगा। तो इसके लिए फिर उस वक्त पॉलिसी में कोई प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं बना था, लेकिन जैसे ही फिर मुशर्रफ आया उसने फिर अपनी फौज को, फौजियों को सपोर्ट करने के लिए उसने उस वक्त ये एक्ट बनाया और जो है वो रिटायर फौजी की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। तो प्रोजेक्ट मेथड ऑफ टीचिंग जो है ये स्टार्ट की जाएगी। इसके अलावा नेशनल सर्विस कमीशन बनाया जाएगा टीचर की रिक्रूटमेंट के लिए, ये नहीं बना अभी तक। NTS बनाया जाएगा, ये बन चुका है। एजुकेशन कार्ड दिए जाएंगे नीडी स्टूडेंट्स को, एजुकेशन कार्ड जैसे हेल्थ कार्ड है तो ये दिए जाएंगे। डबल शिफ्ट स्कूल बनाए जाएंगे, ठीक है। करिकुलम डेवलपमेंट को एक कंटिन्यूस, ये पेपर में कई दफ़ा पूछा जा चुका है करिकुलम प्रोसेस किस तरह का है, डायनामिक या कंटिन्यूस, तो ये 1998 की पॉलिसी में कहा गया कि हमारा करिकुलम डेवलपमेंट फिक्स नहीं होगा, ये कंटिन्यूस प्रोसेस होगा, यानी हम मुसलसल करिकुलम को रिवाइज करते रहेंगे। 60 प्रोफेसर्स को हम जो है PhD के लिए हर साल अब्रॉड भेजेंगे, ठीक है। स्टूडेंट्स की पॉलिटिक्स को जो है वो बैन किया जाएगा। 20,000 आफ्टरनून स्कूल या सेकेंड शिफ्ट स्कूल जो है वो बनाए जाएंगे। टीचर सर्विस अकेडमी और कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम टीचर के लिए लाया जाएगा। इससे पहले टीचर डायरेक्ट रेगुलर भर्ती होते थे, कॉन्ट्रैक्ट पे नहीं आते थे, तो कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम टीचर के लिए यहाँ पे लॉन्च किया गया। तो उसके बाद है सिलेक्टेड डिसिप्लिन एट मेजर यूनिवर्सिटीज वुड बी ट्रांसफर टू बोर्ड ऑफ एडवांस स्टडीज। जी क्या कह रही? अच्छा, तो जो डिसिप्लिन है यानी मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स हैं उनको हम बोर्ड ऑफ एडवांस स्टडीज के तौर पर लाएंगे, और बोर्ड ऑफ एडवांस स्टडीज जो है वो क्या करेगा, बोर्ड ऑफ एडवांस स्टडीज बनाया जाएगा, यूनिवर्सिटी डायरेक्ट डिसाइड नहीं करेंगी। तो ये बोर्ड ऑफ एडवांस स्टडीज, माइक ऑफ करें ज़रा अपना, तो ये डिसाइड करेंगे कौन से सब्जेक्ट शामिल होने चाहिए कौन से नहीं होने चाहिए। हायर एजुकेशन का जो रेट है वो 7% था, यानी हमारे जो बच्चे हैं
मौजूदा जो है वो 12% है। यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले बच्चे बच्ची हमारी टोटल जो यूथ है उसका उस वक़्त 7% था, 98 की बात हो रही है। इसको 17 से 23 में कितने परसेंट किया जाने पे फोकस किया गया, ये जो मैं बता रहा हूँ ये एक साल पहले की रिपोर्ट है। अब आपको पता है हर शहर के अंदर कैंपस खुले हुए हैं तो मे भी इसके अंदर वो बढ़ गई। यूनेस्को की रिपोर्ट थी 12% हमारा जो है वो कॉलेज यूनिवर्सिटी पे हायर एजुकेशन का जो है वो एडमिशन रेट है टोटल हमारी स्कूल एज या कॉलेज यूनिवर्सिटी एज पॉपुलेशन का 17 से 23% जो है ये किया जाएगा, उस वक्त 7% है लेकिन मौजूदा 12% यूनेस्को की रिपोर्ट के मुताबिक। अच्छा जी, ये हमारी पॉलिसीज थी, दो पॉलिसीज हमारी रह गई हैं। अब इन पॉलिसीज के दरमियान कुछ जो और मजीद प्रोजेक्ट्स आए ये TGT के पेपर में पूछा जा चुका है, इससे पहले भी एक पेपर में ये सवाल आ चुका है। ESRP एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म्स प्रोग्राम, इसका ड्यूरेशन 2001 से 2005 तक इसका ड्यूरेशन था, ये जनरल मुशरफ ने लॉन्च किया था, ठीक है, एक 10-ईयर परस्पेक्टिव प्लान के तहत, ठीक है, इसने एक प्लान बनाया था 10-ईयर परस्पेक्टिव प्लान, उसमें ये एक सब प्लान था एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म प्रोग्राम PESRP जिसमें किताबें फ्री दी गई बच्चों को वगैरह वगैरह। अच्छा, इसमें इसका फोकस किस चीज़ के ऊपर था, आप इसका ईयर याद रखें तो ये ना, ये सारी डिटेल आपको याद करने की जरूरत नहीं है। हाँ, इतना आप याद रखें कि ये इसका ड्यूरेशन 2001 से 2005 था लेकिन फंड्स की अदम दस्तियाबी की वजह से इसको जो है 2002 से फिर 6 किया गया था बाद में, ठीक है। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन, एडल्ट लिटरेसी, साइंस एंड टेक्निकल एजुकेशन, क्वालिटी एश्योरेंस, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, हायर एजुकेशन एंड मेन स्ट्रीमिंग ऑफ मदारिस। ये आप बेशक नीचे वाली लाइन आप छोड़ दें क्योंकि पुराना डाटा है, इसे इतने आपसे नहीं पूछा जाएगा। तो एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म्स प्रोग्राम जो है 98 से 2010 की पॉलिसी जो 12 साल पॉलिसी आई थी ये उसका प्लान था, और इसी तरह जो परस्पेक्टिव प्लान था मुशरफ का 2001 से 10 वाला ये उसका भी पार्ट था, ठीक है, ये जनरल मुशरफ ने डायरेक्टिव दिया था एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म्स का। तो इसी के तहत फिर पंजाब में एजुकेशन सेक्टर वो फेडरल था एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म्स प्रोग्राम। अब इसके साथ पी लग जाएगा तो ये पंजाब है, एस लग जाएगा तो सिंध हो जाएगा, बी लग जाएगा तो बलूचिस्तान लग जाएगा, और उस वक्त जो है NWFP था वो लग जाएगा तो फिर सरहद हो जाएगा या खैबर पख्तूनख्वा हो जाएगा। तो पंजाब का हम पढ़ रहे हैं, इसी तरह बाकी सूबों में भी लॉन्च किया था 2003 पंजाब एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म्स प्रोग्राम, तो ये भी लॉन्च हुआ 2003 में पंजाब एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म्स प्रोग्राम। तो इसके भी वही मकासद थे कि टेक्स्ट बुक फ्री दी जाएंगी 10वीं जमात तक, ये आज तक फ्री दी जा रही हैं, लिटरेसी एडमिशन रेट बढ़ाया जाएगा 45%, तमाम स्कूलों को बाउंड्री वॉल, वाशरूम, एडिशनल क्लासरूम वगैरह दिए जाएंगे, 30,000 जो है वो नए स्कूल बनाए जाएंगे, 50,000 नए टीचर बनाए रिक्रूट किए जाएंगे, 3,00,000 जो है निजी स्टूडेंट को स्कॉलरशिप दिए जाएंगे, और 1,000 नए जो स्कूल हैं जो क्लोज हो चुके हैं उनको ओपन किया जाएगा, ठीक है जी। तो आप इसका एब्रीवेशन और अगर ड्यूरेशन याद कर लें, और दो बातें याद रख लें कि किताबें और टेक्स्ट बुक, किताबें और बाउंड्री वॉल वाशरूम जो है ये किस प्रोजेक्ट के तहत दिए गए, तो वो पंजाब एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म्स प्रोग्राम के तहत 2003 में ये दिए गए। तो 2003 से ऑनवर्ड अब पंजाब का कोई भी ऐसा स्कूल नहीं है जिसकी बाउंड्री वॉल बिल्डिंग या वाशरूम ना हो। नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन स्कूल, ये पहली मरतबा पाकिस्तान में 1996 के अंदर प्राइम मिनिस्टर लिटरेसी कमीशन, ये 18वीं की पॉलिसी में जो है वो आया था, अभी हमने बात की है थोड़ी देर पहले, ये देखें तो नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन कम्युनिटी स्कूल्स, तो ये 18वीं की पॉलिसी में आए थे। तो इसके लिए फिर जो है ये पहली मरतबा पॉलिसी के अंदर तब आए थे, लेकिन इससे पहले अगर हम बात करें कि पहला स्कूल कब एस्टेब्लिश हुआ, तो 1996 में मिनिस्ट्री प्राइम मिनिस्टर लिटरेसी कमीशन के तहत जो है पहला नॉन फॉर्मल स्कूल हमारे यहाँ एस्टेब्लिश हुआ, इससे पहले नहीं थे। तो अब जो मौजूदा अगर आप बात करें तो नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट है, NCHD जिसे आप कहते हैं, तो नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट, ये एक तो हमारा प्रोविंशियल लेवल पे हमारा लिटरेसी एंड नॉन फॉर्मल एजुकेशन डिपार्टमेंट अलग से काम कर रहा है, एक तो उनका सेटअप चल रहा है, वो एक अलग सेटअप है, उनके स्कूल अलग हैं। इसी तरह फेडरल लेवल पे हमारे पास नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट का भी एक प्रोजेक्ट चल रहा है, इस प्रोजेक्ट का नाम है नॉन फॉर्मल बेसिक एजुकेशन प्रोजेक्ट, ठीक है, बिक्स के नाम से ये जाना जाता है, बेसिक एजुकेशन कम्युनिटी स्कूल बिक्स के नाम से, तो ये NCHD इसको चला रहा है।
इसमें होता ये है कि इनके जो स्कूल है ना ये होते तो मतलब ये कि प्राइवेट स्कूल ही हैं, लेकिन इनकी तादाद ये इनकी बाकी जो चीज़ें हैं ये फिर किसी करीबी गवर्नमेंट स्कूल के साथ जो है वो ये जुड़े होते हैं। नेशनल करिकुलम 2006 के अंदर हमारा आया था, ये हम जो है वो डिटेल में पहले पढ़ चुके हैं इसको, उसमें करिकुलम के चैप्टर के अंदर डेवोल्यूशन ऑफ पावर हुई थी, यानी सूबों से अजला को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी कि वो जो है एजुकेशन को डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मैनेज करें, ये 2000 के अंदर हुई थी। पहली मरतबा नेशनल एजुकेशन सेंसेस, मैंने आपको ईयर बताए हुए हैं मैनेजमेंट के चैप्टर में कि हमारा सेंसेस ईयर जो है वो अक्टूबर से उसे नवंबर से 31 अक्टूबर तक होता है। तो 2005-06 के अंदर जो है वो स्टार्ट किया गया, अब ये एनुअली होता है अक्टूबर के महीने। जी यहाँ तक कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं आप भी। जी आवाज आपकी नहीं आ रही। पता नहीं आप क्या पूछना चाह रही हैं, बहरहाल मैं आपको आपकी आवाज नहीं सुन पा रहा। जी करिकुलम कौन सा चल रहा है जो करंट चल रहा है? करिकुलम आपके सिंध के अंदर जो है वो नेशनल करिकुलम 2006 चल रहा है तमाम लेवल से। पंजाब के अंदर जो है वो हमारा मिडिल लेवल तक सिंगल नेशनल करिकुलम चल रहा है, उससे ऊपर जो है 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं में हमारा नेशनल करिकुलम 2006 चल रहा है। थैंक यू सर। ये जो स्पेशल एजुकेशन के स्कूल बनाए गए थे स्पेशल बच्चों के लिए, ये सब 1979 में ही बनाए गए थे ना? नहीं नहीं, स्पेशल एजुकेशन जो है ना जब पाकिस्तान बना था तो 3 इदारे उस वक्त में मौजूद थे, ठीक है? तो 1969 के कमीशन में इस पे बात हुई थी कि इस पे फोकस किया जाए स्पेशल एजुकेशन पे, ठीक है? जी हम आखिरी चैप्टर में पढ़ेंगे। अच्छा जी ये दो स्लाइड है, उसके बाद फिर एंड से हम कुछ स्लाइड देखेंगे। हम कोशिश करेंगे कि हम जो है वो कल 14-15 स्लाइड मैक्सिमम हमारी बचें ताकि हम कल के लेक्चर में इसको वाइंड अप करें। दोनों पॉलिसीज जो है वो अगली मैं आपको आज नहीं पढ़ा रहा, टाइम तो भी है हम पढ़ सकते हैं बट मिक्स हो जाएंगी, तो इसलिए जो है वो मैं अभी पेंडिंग कर रहा हूँ आज के दिन के लिए, वो फिर कल के लेक्चर में हम देखेंगे। नेशनल प्लान ऑफ एक्शन फॉर बेसिक एंड नॉन फॉर्मल एजुकेशन 2004, ये आपने याद रखना है कि नेशनल प्लान ऑफ एक्शन एजुकेशन का नॉन फॉर्मल और बेसिक एजुकेशन के लिए कब आया? 2004 के अंदर आया। अब अप्रैल 2000 के अंदर ना डाकार सेनेगाल में कॉन्फ्रेंस हुई थी, इस कॉन्फ्रेंस के बारे में आप डिटेल में पहले पढ़ चुके हैं, जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि उसमें 8 जो है वो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स बनाए गए थे। माइक ऑफ करें भाई। तो उसमें गोल 2 जो है वो यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन से रिलेटेड था। तो पाकिस्तान ने उसी को देखते हुए फिर अपना नेशनल प्लान ऑफ एक्शन बनाया, ठीक है? नेशनल प्लान ऑफ एक्शन जो है ये 2005 से 15 तक था, 2005 से 15, ठीक है? ये जो है वो ये स्टार्ट किया गया। इसके जो है टारगेट्स क्या थे ये कि 2015 तक हम ये सारी चीज़ें जो है वो एक्वायर कर लेंगे, ये टारगेट्स अचीव कर लेंगे। 6 मिलियन जो है वो यानी 60 लाख आउट ऑफ स्कूल बच्चों को हम वापस स्कूलों में लाएंगे। 2015 तक 100% लिटरेसी रेट होगा, एडमिशन रेट होगा। 42,500 नए स्कूल बनाए जाएंगे। लिटरेसी रेट को हम 49% से लेकर 86% पे ले जाएंगे 2015 में। और 2.5 लाख जो है नॉन फॉर्मल स्कूल बनाए जाएंगे। 8500 डबल शिफ्ट स्कूल बनाए जाएंगे प्राइमरी। तो इसी साल जो है उम्मीद हो ये जो इफा स्कूल इफा स्कूल जो है आपने पहले पढ़ा है कहीं, इफा टारगेट्स क्या होते हैं एजुकेशन फॉर ऑल, ये हम पढ़ेंगे इसी चैप्टर में आगे जाके। जो इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं पाकिस्तान की तो उसमें ये इफा भी था। तो इफा जो है ना एजुकेशन फॉर ऑल को करें, इफा स्टैंड फॉर, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें ना 6 तरह के गोल्स थे। सबसे पहले तो प्राइमरी एजुकेशन यानी प्री प्राइमरी ईसी एजुकेशन, फिर आपकी प्राइमरी एजुकेशन आ जाएगी, फिर आपकी अडल्ट एजुकेशन आ जाएगी, फिर आपकी जो है क्वालिटी एजुकेशन आ जाएगी, फिर जेंडर इक्वालिटी और क्वालिटी आ जाएगी, और फिर जो है लाइफ स्किल्स एंड लाइफ लॉन्ग जर्नी। तो प्राइमरी एजुकेशन, ईसी एजुकेशन, अडल्ट एजुकेशन,
जेंडर क्वालिटी एंड इक्विटी, क्वालिटी एजुकेशन, लाइफ स्किल एंड लाइफ लॉन्ग लर्निंग, ये 6 गोल्स हैं इफा के। तो इसका एब्रीवेशन पूछा जा सकता है और टोटल गोल्स पूछे जा सकते हैं। एब्रीवेशन इफा का एजुकेशन फॉर ऑल है। ये जोमटिंग कॉन्फ्रेंस 1990 में ये टर्म इंट्रोड्यूस कराई गई थी दुनिया के अंदर, इफा एजुकेशन फॉर ऑल 1990 के अंदर। आर्टिकल 37(2) या 37(b) भी आप इसे कह सकते हैं, ये जो है वो क्या करता है, एजुकेशन फॉर ऑल का राइट देता है, यानी तमाम बच्चों का राइट है कि वो तालीम हासिल करें, 37(b) या 37(2)। जबकि आर्टिकल 25(a) जो हमारा है वो कहता है कि 5 से 16 साल तक के जितने भी बच्चे हैं, ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उनको फ्री तालीम दें। सेप्टेम्बर 2015 के अंदर जो है ये जो 8 गोल्स बनाए गए थे इनको फिर चेंज किया गया था MDG से सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में, ये 17 बनाए गए थे और गोल 4 इनमें एजुकेशन से रिलेटेड था। इनका टारगेट ईयर 2030 है, गोल 4 क्वालिटी एजुकेशन से रिलेटेड है। ये भी हम इंशाल्लाह ताला पढ़ेंगे इसी चैप्टर में आगे अगले चैप्टर में SDGs और MDGs को। तो जी ये वाइट पेपर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ये हम इंशाल्लाह कल देखेंगे 2017। ये हम एक्ट्स देख लेते हैं, ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं ये आपने याद करने हैं लाजमी। लिटरेसी एक्ट 1985, लिटरेसी एक्ट 1985 ये कहता है कि लिटरेसी जो है ना पढ़ा लिखा होना ये मैंडेटरी है तमाम लोगों के लिए। जो पढ़े लिखे नहीं होंगे उनको ड्राइविंग लाइसेंस, उनको मुलाजमत, उनको जो है असले के लाइसेंस पासपोर्ट इशू नहीं किए जाएंगे। तो इस डर से जैसे कोविड में कि जी आप जो है वो इंटरनेशनल ट्रैवलिंग नहीं कर सकेंगे अगर आपके पास कोविड सर्टिफिकेट नहीं होगा, आप टेस्ट नहीं दे सकेंगे कोई भी, तो लोगों ने इस डर से भी वैक्सीनेशन करवाई थी। जो इसी डर से भी लोगों ने फिर जो है वो काफ़ी हद तक जो है वो पढ़ना लिखना शुरू कर दिया था लिटरेसी एक्ट के तहत 85 में। आर्टिकल 9 जो हमारा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वो हमें कहता है राइट टू फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन एक्ट 2012 में ये जो है एक्ट जो है वो पास हुआ। आर्टिकल 9 से रिलेटेड ये एक्ट भी पास हुआ इससे मुतालिक। तो ये जो है किस चीज़ से मुतालिक है, यानी जो हमारी ICT से मुतालिक है जो एक्ट, यानी ये तो हमें कहता है ना फ्री एंड कंपल्सरी एक्ट है, किस चीज़ के अबाउट, ICT के अबाउट है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के अबाउट। आर्टिकल 25 है जी मैं बता चुका हूँ कि 5 से 16 साल तक के जो बच्चे हैं उनको तालीम देना ये हमारी हुकूमत पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। आर्टिकल 37 आप पढ़ चुके हैं, ये हमें कहता है कि कोई भी बच्चा जो है उसको आप जिस्मानी सजा नहीं दे सकते, ठीक है। आर्टिकल 37(b) हमें क्या कहता है, ये कहता है कि स्टेट जो है वो इलिटरेसी को रिमूव करने के रिस्पॉन्सिबल है, जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है वो इलिटरेसी को रिमूव करने की रिस्पॉन्सिबल है। आर्टिकल 251 कहता है कि उर्दू हमारी जो है वो नेशनल लैंग्वेज है, ठीक है, उर्दू हमारी नेशनल लैंग्वेज है तो ये हर जगह यूज होनी चाहिए। आर्टिकल 26(1) ये कहता है कि एवरीवन हैज द राइट टू एजुकेशन एंड एजुकेशन शैल बी फ्री, तालीम हर शख्स का बुनियादी हक है और तालीम जो है वो फ्री होगी एटलीस्ट एलिमेंट्री लेवल पर। ये यूनाइटेड नेशन का जो आर्टिकल 26 है वो ये कहता है कि तालीम हर एक का हक है और ये जो है वो एलिमेंट्री लेवल पर एटलीस्ट फ्री होनी चाहिए। उसके बाद ये कुछ इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं पाकिस्तान की, इन इंटरनेशनल कमिटमेंट में सबसे पहले कन्वेंशन ऑफ राइट ऑफ चाइल्ड CRC, तो कन्वेंशन ऑफ राइट ऑफ चाइल्ड जो है 1990 में हुई थी, ये पहले भी आप पढ़ चुके हैं। इसमें 2 चीज़ों के ऊपर फोकस किया गया कि बच्चे की हेल्थ और बच्चे की एजुकेशन जो है ये फ्री और कंपल्सरी होनी चाहिए। पाकिस्तान भी इसका पार्टिसिपेंट था कन्वेंशन ऑन राइट ऑफ द चाइल्ड का 1990 में। तो फिर आपने देखा है कि हमने जो है चाइल्ड लेबर प्रोहिबिशन एक्ट जो है वो पास किया 1991 के अंदर आके इसी की वजह से। फिर जो है इफा, अभी हम पढ़ चुके हैं थोड़ी देर पहले इफा के 6 गोल्स हमने पढ़े हैं। तो इफा जो है इसको E9 फोरम भी कहा जाता है या E9 इनिशिएटिव। इसमें बेसिकली 9 ममालिक शामिल थे जिसमें पाकिस्तान भी शामिल था। 1993 के अंदर जो है ये जोमटिन कॉन्फ्रेंस के नाम से भी जाना जाता है। थाईलैंड के अंदर 1990 में ये जो है वो कॉन्फ्रेंस हुई थी। तो जो कॉन्फ्रेंस हुई थी 1990 की जोमटिन कॉन्फ्रेंस 1990 में, उसमें इफा जो है मैंने बताया थोड़ी देर पहले आपको कि जो है वो उस पर वर्ड इफा इंट्रोड्यूस कराया गया जोमटिन कॉन्फ्रेंस 1990 में। 1990 में हुई थी जोमटिन कॉन्फ्रेंस अब या एजुकेशन फॉर ऑल कॉन्फ्रेंस। तो उसके लिए फिर 9 ममालिक ने अगेन जो है वो मीटिंग की 1993 में।
इसको जो है इफ आर गोल्स एट E9 फोरम, इसको E9 फोरम कहा जाता है, E9 इनिशिएटिव, ये 1993 में आया, 1990 वाले इफा जो कॉन्फ्रेंस है उसकी बदौलत, ठीक है। इसमें 9 ममालिक शामिल थे जिसमें पाकिस्तान भी शामिल था, ये इनके नाम शामिल हैं। तो इन्होंने जो है आपस में मिलके ये डिसाइड किया कि कैसे हम जो है वो इफा के 6 गोल्स अचीव करेंगे। तो इसको इसलिए भी चूँकि 9 ममालिक शामिल थे, ई एजुकेशन एंड 9 वो कंट्रीज, तो इसलिए इसको E9 फोरम या E9 इनिशिएटिव कहा जाता है। डाकार कॉन्फ्रेंस 2000 में 163 ममालिक की कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें उन्होंने 8 गोल्स बनाए थे कि ये 2015 में हम इनको मीट करेंगे और जो है वो उसको हमने क्या नाम दिया था, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स का, ठीक है। फिर इन मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स को ये 2014 में रिव्यू किया गया तो टारगेट्स अचीव नहीं हुए थे, तो 2015 में इनका नाम चेंज कर दिया गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो MDG 2 था वो एजुकेशन से रिलेटेड था, UPE SDG 4 एजुकेशन से रिलेटेड है, उनका टारगेट 2015 था, इनका टारगेट 2030 है, ठीक है। तो ये भी पाकिस्तान की इंटरनेशनल कमिटमेंट है। इस तरह डाकार फ्रेमवर्क है 2000 से 2005, ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं कि पाकिस्तान ने जो है अपना लिटरेसी टारगेट 86% डाकार फ्रेमवर्क के तहत 2002 से 2015 तक जो है वो करने का जो है टारगेट सेट किया था। चलें जी, बाकी इंशाल्लाह ताला हम कल की उसमें लेक्चर में देख लेंगे जी, होपफुली इंशाल्लाह हम कल इसको एंड कर देंगे कल के लेक्चर में। तो कोई आज के लेक्चर के हवाले से कोई आपका क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं जी। सर फिलोसफी के चैप्टर का क्वेश्चन पूछना है। हाँ जी पूछें। सर इस्लाम जो है वो कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है या परफेक्ट कोड ऑफ लाइफ है? इस्लाम इज अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। जी सर। और सर स्किल डेवलपमेंट और बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी की बात हमने किस फिलोसफी में की है? हमने रियलिज्म में तो सिर्फ स्किल डेवलपमेंट की बात की है, बेटर सोसाइटी की तो प्रैग्मेटिज्म में ही प्रैग्मेटिज्म तो है जी, ये कंफर्म है प्रैग्मेटिज्म है। सोसाइटी डेमोक्रेसी इन सोसाइटी, तो ये प्रैग्मेटिज्म की हम बात करते हैं। सर दोनों चीजें पूछी हैं, स्किल डेवलपमेंट भी। हाँ, और ये तो ये चेंज है ना, डेवलपमेंट से मुराद चेंज है, तो ये चेंज जो है वो उससे रिलेटेड है आपके प्रैग्मेटिज्म से। ऑप्शन में क्या सही जवाब था? सर ये ऑप्शन में रखकर दिया हुआ है और उसका भी कोड दिया हुआ है। अच्छा, ये आप मुझे क्वेश्चन नंबर दीजिएगा, मैं दोबारा इनको चेक कर लूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप मुझे इनके भेज दें, मैं इसको देख लूंगा, करेक्ट भी कर लूंगा। कोई और सवाल जी? सर जी, ये जो लिटरेसी रेट होता है ये सेंसेस के बाद अपडेट किए जाते हैं सर? हाँ, सेंसेस के बाद भी और हमारे जो आजकल सर्वे रिपोर्ट आ रहे हैं वहां से भी हम देख सकते हैं। सर जो आप बता रहे थे ना 1951 में लिटरेसी रेट 16 पॉइंट समथिंग था, तो में हुई थी 1951 में हुई थी सर जी? हाँ, पहली मतलब पहली बार मतलब में हुई थी पाकिस्तान में, वो कब हुई? 1951 में ही हुई थी। ओके सर। और अभी जो हुई है वो 7 डिजिटल सेंसस इस तरह का नाम है, मर्दमशुमारी और पहली डिजिटल मर्दमशुमारी। पाकिस्तान में पहली मर्दमशुमारी 1951 में हुई है, दूसरी 61 में हुई है, तीसरी 72 में हुई है, चौथी जो है वो हमारी पीर मेरे ख्याल में 81 में हुई आई थी, फिर 98 में, फिर 2017 में, और फिर 2023 में।